रुको, ये वीडियो देखते देखते आपको भी जम्बाई आने वाली है। हमारे दिमाग में होते हैं मिरर न्यूरॉन्स, जो दूसरों को देखकर कॉपी करने लगते हैं, जिनसे आपका इमोशनल कनेक्शन ज्यादा होता है, उनकी जम्बाई सबसे जल्दी फैलती है। कुछ साइंटिस्ट्स मानते हैं कि जम्बाई दिमाग को कूल और एक्टिव रखने में मदद करती है।